lecture is based on the conceptual part of topology and convergence. So let me first introduce the concept of a metric. Topology comes from the concept of metric. So we all know about the real number system. Then real number system, you know about the absolute value function. It is equal to 0 if and only if x is equal to 0 and mod x is same as minus mod x. Even mod x plus y is equal to mod x plus mod y. So, suppose there is a real line. Suppose there is a line and this point is origin and this is P and this point is P. The distance between OP is suppose x and distance between OQ is y. Then we have the property mod x minus y is always greater than equal to 0. Mod x minus y is equal to 0 if and only if x is equal to y. Yeah. And third is x minus y is same as y minus x and that is equal to mod minus x minus y. X minus z is equal to mod x minus y plus y minus z. Yes. For both actually this is less than regular inequality. So therefore we associate the concept of distance with this absolute value function. So we can write these four properties. First we study absolute value function, then we associate it with the concept of distance. These four properties can be written as DPQ. Distance between PQ is greater than equal to 0. Distance between PQ is equal to 0 if and only if P and Q coincide. Distance between PQ is same as distance between QP. And distance between, suppose there is another intermediate point R, then distance between PR is distance between PQ plus distance between QP. तो ये जो property थी ये real number system पे define की गई थी. इसको जब generalize किया गया इस distance के concept को, when we generalize the concept of distance to an arbitrary set. ठीक है? When we generalize this concept of distance to an arbitrary set. यहाँ पर अभी तक हम real line पे चल रहे हैं, real number system पे. जब इसको generalize किया गया और arbitrary set के लिए, तो वहाँ पे metric का concept आता है. तो जो चीज R by R, यहाँ पे क्या करें? We associate two points to a single real number. ठीक है, we associate two points, two real numbers to a single real number. तो when we generalize this, तो then the concept goes to x by x to r, and this is metric. ठीक है, और सबसे पहले ये PhD thesis में किया था Pre-Ph.D ने. तो thesis के time में किसी ने generalize किया, तो concept distance का था जो कि real number system के लिए था. उसको जनरलाइज किया गया फॉर एन आर्बिट्री सेट. ठीक है, तो यहां से कॉन्सेप्ट आता है मैट्रिक का. तो मैट्रिक इज अ फंक्शन, देयरफॉर मैट्रिक इज अ फंक्शन. मैट्रिक क्या है? मैट्रिक इज जनरलाइजेशन ऑफ डिस्टेंस. मैट्रिक इज द जनरलाइजेशन ऑफ डिस्टेंस टू एन आर्बिट्री सेट. ठीक है, तो x लेट x बी एन आर्बिट्री सेट. We define a D function from x by x to R, and actually this R is R plus 1.
पॉजिटिव रियल नंबर इंक्लूडिंग जीरो. तो जो मैट्रिक का कॉन्सेप्ट है दैट इज एक्स वाई एक्स से आर सच दैट फर्स्ट वन डिस्टेंस बिटवीन एक्स वाई इज ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो, इसको कहा जाता है नॉन नेगेटिव थी. सेकेंड है डिस्टेंस एक्स वाई इज जीरो इफ एंड ओनली इफ एक्स इज इक्वल टू वाई. एंड थर्ड इज ये आएगा कोइंसिडेंस, कोइंसिडेंस ऑफ ठीक है एक ही जगह पे दोनों पॉइंट आ रहा है. और थर्ड वन है डिस्टेंस बिटवीन एक्स वाई सेम एज डिस्टेंस बिटवीन वाई एक्स एंड दिस इज द कॉन्सेप्ट ऑफ सिमेट्री. और फोर्थ वन है ट्रायंगुलर इनइक्वालिटी. तो डिस्टेंस बिटवीन एक्स जेड इज लेस देन इक्वल टू एक्स वाई प्लस इसको कहा गया है ट्रायंगुलर एंड द नॉन एम्प्टी सेट एक्स टुगेदर विद दिस डिस्टेंस फंक्शन इज कॉल्ड मैट्रिक. क्लियर है? distance is x
ठीक है. तो इन ईच स्पेस देयर इज डिफाइंड अ मोशन ऑफ डिस्टेंस ऑफ एन ऑर्बिटरी एलिमेंट फ्रॉम द ओरिजिन, दैट इज द नोशन ऑफ साइज ऑफ एन एलिमेंट. ठीक है. और ऑर्बिटरी एलिमेंट द साइज ऑफ एन एलिमेंट x इज रियल नंबर डिनोटेड बाय नॉर्म x. नॉर्म x इज आल्सो मैट्रिक. ठीक है. तो हियर डबल वर्टिकल लाइन इज यूज्ड टू रिप्रेजेंट दैट द नॉर्म इज जनरलाइजेशन ऑफ एब्सोल्यूट वैल्यू फंक्शन. एब्सोल्यूट वैल्यू फंक्शन दे वन वर्टिकल लाइन और डबल वर्टिकल लाइन का मतलब जनरलाइजेशन ऑफ एब्सोल्यूट वैल्यू फंक्शन. ठीक है. तो डबल वर्टिकल लाइन इज यूज्ड टू रिप्रेजेंट दैट नॉर्म इज अ जनरलाइजेशन ऑफ एब्सोल्यूट वैल्यू फंक्शन. Because it satisfies norm x is greater than or equal to 0, norm x is 0 if and only if x is equal to 0. Second is norm x is same as norm minus x. And third is triangular inequality, x plus y is less than or equal to norm x plus norm y. Norm is distance from the origin हम ले रहे हैं. तो x minus 0 हर जगह छिपा हुआ है. जो चीज हम मैट्रिक में कहते हैं x minus y, तो it is x minus 0. ठीक है. तो each metric arises as the norm of the difference between two elements. Each metric arises as the norm of the difference between two elements. That is here dxy is equal to norm x minus y. If we want to write metric in terms of norm, then dxy is equal to norm x minus y. So it is called metric induced by the norm. Or from which we introduce the concept of non-linear space. ये मैट्रिक से ही non-linear space का भी concept आता है. ठीक है. अब ये सारे जो चीजें हैं, these are of major importance in analysis. तो first जब मैट्रिक समझ में आ गई, मैट्रिक क्या होती है, with example. Next आता है open sphere क्या होगा. किसी भी मैट्रिक में open sphere क्या होगा. Open sphere means one here, extreme here, metric space. Suppose this is a metric space, extreme. Then the open sphere means SRX or SXR. This is equal to X not particular point x not r is equal to those x for which distance between x x not is less than. So those point whose distance from x not is less than. These are x. Your distance r. X not is the center. So this is what open sphere. Here x not is the center and r is the radius. In case of closed sphere, dsx0 is less than equal to r. So closed sphere contains the circumference also. Let's say in case of usual metric, in case of usual metric, suppose we want to write the s epsilon x0. या S X naught epsilon. तो those X for which D X X naught is less than epsilon. तो this is वो सारे X जिनके लिए X minus X naught is less than epsilon. और फिर हम उसको जब लिखते हैं, तो ये आता है this is equal to x is less than equal to x naught minus epsilon. Same day करके less than only less than. X naught less than epsilon. वो सारे x. तो therefore this is x naught minus epsilon to x naught plus epsilon. तो इसलिए जब हम real number system पढ़ते हैं, तो वहाँ पर हमारा जो open set होता है, open sphere, वो इस तरह के form का होता है. और जब हम close लेते हैं, तो less than equal, तो वो closed sphere. ठीक है. तो सेट ओपन और क्लोज इसके ऊपर डिपेंड करते हैं. एन स्फीयर इज ऑलवेज नॉन एम्प्टी.
And sphere is always non-empty because it contains at least its center. कोई भी sphere कभी भी non-empty नहीं होगा, कम से कम वो अपने center को जरूर contain करेगा. On a given set X, there may be defined different matrices. ऐसा नहीं कि एक यूनिक मैट्रिक होगी एक सेट को. इसी R पे हम यूजुअल भी डिफाइन कर सकते हैं, इसी R पे हम डिस्क्रीट भी डिफाइन कर सकते हैं, या फिर मैक्सिमम ऑफ बड़ा होगा x1, मैक्सिमम ऑफ मॉड x1 माइनस x2, मॉड y1 माइनस y2, इस तरह का भी डिफाइन कर सकते हैं. तो देयर आर सेवरल मैट्रिसेस कैन बी डिफाइंड ऑन अ सेम नॉन एम्प्टी सेट. ठीक है, क्लियर है यहां पर? नेक्स्ट है ओपन सेट. अगर S S epsilon या S1 X0 in case of discrete metric पूछी जाए, S1 X0 in case of discrete metric, तो discrete metric में the distance between two elements are one, less than one, ना one distance में next element है, तो यहाँ पर center इसमें क्या है? उसके अलावा doesn't contain any other point. ये जैसे हमने suppose we take discrete matrix, तो discrete के केस में distance is either zero or one. Zero तब है जबकि बराबर है distance one. तो अगर हम कहें कि एक square है जिसका center x not है, radius one है, तो उसमें कौन-कौन से points होंगे? तो हाँ, सिर्फ center exist करेगा क्योंकि another point one distance पे आ रहा है, और यहाँ हम कौन से points ले रहे हैं? Which are less than one distance. ठीक है, तो only x not यहाँ पे. ये इसलिए बता रहा है कि यही से फिर हम यही concept हम उठा करके topology में चले जाते हैं. ठीक है, तो ये तीन matrix इसीलिए हमने उठाई है. Next है concept इसमें open set का. Open set. XD be a metric space, that XD be a metric space, and let G be a subset of G, be a non-empty subset of this. Then G is said to be open if to each X belonging to G, G is said to be open if to each X belonging to G, there is an open sphere. G is open if and only to each X belonging to G, there exists an open sphere centered at X. That means there exists S X R such that X belonging to S X R is subset of. सेट इज ओपन. ओपन मान लिया सपोज हमने हमारे पास दिस इज अ मैट्रिक्स स्पेस एंड दिस इज अ सॉरी ये तो कुछ सेट जी. अब ये कब ओपन होगा? दिस सेट इज ओपन जब कि हम इसका कोई भी पॉइंट ले लें, उसके अलावा अगर कोई ओपन स्फीयर फॉर्म करें, देन दैट ओपन स्फीयर जी के हां ठीक है अगर शुड कंटेन. जब हम रियल लाइन में चलते हैं, आरटी की बात करते हैं, तो ओपन स्फीयर इसी में ओपन होता है कि कोई भी पॉइंट नहीं है उसके अराउंड ओपन स्फीयर है, क्योंकि वहां पे एक रिस्ट्रिक्टेड बाउंड्री नहीं है, क्लोज बाउंड्री नहीं है, ओपन बाउंड्री. हां, ओपन बाउंड्री. सपोज हमारे पास एक क्लोज बाउंड्री हो जाती है ए बी, तो जब हम ओपन स्फीयर बी पे लेते हैं उसका पार्ट बाहर आता है. ठीक है, तो देयरफॉर वो ओपन नहीं है. तो कोई भी हम स्फीयर बनाए, दैट स्फीयर शुड कंटेन इन जी. Every open sphere is open set. ठीक है,
open spheres is also open. Union of open sphere is always open. Next important concepts are neighborhood. नेबरहुड का कॉन्सेप्ट आता है तो नेबरहुड मीन्स सपोज वी हैव अ पॉइंट एक्स बिलोंगिंग टू एक्स नेबरहुड इन अ मैट्रिक स्पेस तो सपोज एक्स की बी अ मैट्रिक स्पेस लेट एक्स बी अ पॉइंट इन एक्स देन एन इज कॉल्ड नेबरहुड ऑफ एक्स If and only if there exists an open set G such that X belonging to G is subsumed. Neighborhood is that set which contains an open set containing that. Intersection of neighborhood is a neighborhood. Union, superset of neighborhood is neighborhood. These are the properties. और यूनियन तब हुआ जब दोनों के जो पॉइंट है सेम मतलब यू एनवीडी किसके बाद यूनियन एनवीडी के लिए नेबरहुड का यूनियन हाँ अगर दोनों में सेम पॉइंट पे ट्रेड कर रहा हो तभी हो वही आप कह रहे हो नहीं वो तो होगा ही होगा ना नेबरहुड तो तभी होगा जबकि वो पॉइंट उसके अंदर हो नेबरहुड का कॉन्सेप्ट तो तभी आएगा ना जब वो पॉइंट उसके अंदर नहीं होगा तो अगर हम यूनियन एक्चुअली इसलिए कंसीडर करते क्योंकि यूनियन सुपर सेट बन जाता है तो सुपर सेट ऑफ नेबरहुड इज ऑलवेज अ नेबरहुड जब हम यूनियन लेंगे तो यूनियन हुआ ओपन सेट और यूनियन ऑफ ओपन सेट इज ओपन सेट और एनवीडी के लिए भी यूनियन होना चाहिए क्योंकि अगर एक एक सेट के ऊपर हम लोग यूनियन ले रहे हैं तो एलिमेंट्स का है तो दूसरे के अंदर भी यूनियन तब चाहिए तो एक्स रहेगा ही पता नहीं क्या कहना चाह रहे हैं और यूनियन ऑफ एनवीडी इज आल्सो एनवीडी नहीं वो तो उसके तो यूनियन तो हो ही जाएगा ना इसलिए क्योंकि वो यूनियन में तो पॉइंट्स कॉमन हो ही जाएंगे और जो पॉइंट उनके अंदर होंगे उन्हीं के लिए नेबरहुड ले सकते हैं नेबरहुड तो तभी हम लेंगे मान लिया यूनियन हम कंसीडर करें तो जो पॉइंट्स होंगे उन्हीं के लिए होंगे ना और सुपर सेट तो हमेशा नेबरहुड का सुपर सेट हमेशा नेबरहुड होगा तो उससे वो तो सिंपल आ जाएगा डायरेक्ट आ जाएगी ना वो प्रॉपर्टी ठीक है तो एक नेबरहुड का कॉन्सेप्ट हो गया अनदर कॉन्सेप्ट आता है लिमिट पॉइंट का कॉन्सेप्ट या एक्युमुलेशन पॉइंट जिनको कहते हैं तो लिमिट पॉइंट में क्या होता है कि सपोज कोई सेट दिया हुआ है सपोज जी इज अ सेट और उसके पास हमने कोई पॉइंट ले लिया सपोज कोई पॉइंट है एक्स बिलोंगिंग टू एक्स तो दिस इज अ लिमिट पॉइंट इफ एवरी नेबरहुड ऑफ दैट पॉइंट कॉन्टेन्स पॉइंट्स ऑफ द सेट ए अदर देन एक्स अगर हम लिमिट पॉइंट ऑफ ए कह रहे हैं तो उस पॉइंट का नेबरहुड एन है अगर तो एन कॉन्टेन्स इनफाइनाइटली मेनी पॉइंट्स ऑफ ए अदर देन दैट एक्स तो दैट मीन्स एन माइनस एक्स एक्स को एक्सक्लूड करते हुए एन माइनस एक्स इंटरसेक्शन ए इज नॉट इक्वल टू फाइव इम्प्टी नहीं होना चाहिए इट कॉन्टेन्स इनफाइनाइटली मेनी पॉइंट्स ऑफ द सेट और अगर लिमिट पॉइंट नहीं है देन एन इंटरसेक्शन ए में आइदर एक्स होगा या फिर फाइव हो जाएगा अगर नहीं है तो उस केस में फिर क्लोजर का कॉन्सेप्ट आता है और इंटीरियर का कॉन्सेप्ट आता है इसमें मैट्रिक में तो क्लोजर का मतलब इंटरसेक्शन ऑफ क्लोज सेट कॉन्टेनिंग ए और इंटीरियर मीन्स यूनियन ऑफ ओपन सेट कॉन्टेन्ड ए ठीक है क्लोजर मीन्स इंटरसेक्शन ऑफ क्लोज सेट कॉन्टेनिंग ए ठीक है इंटरसेक्शन एफ अगर एफ कॉन्टेन्स ए और इंटीरियर क्या हो गया यूनियन ऑफ ओपन सेट्स कॉन्टेन्ड इन यूनियन ऑफ जी वेयर जी इज ओपन एंड जी कॉन्टेन्स ए तो जब हम प्रॉपर्टीज ऑफ यहाँ का ओपन सेट जब हम पढ़ते हैं तो मैट्रिक में जो ओपन सेट की प्रॉपर्टीज है वो उसमें थ्री मेन प्रॉपर्टीज होती है फर्स्ट है एक्स और फाइव ये दोनों दीज आर ओपन सेट्स प्रॉपर्टीज ऑफ ओपन सेट्स में फर्स्ट है एक्स एंड वाई बोथ आर ओपन सेट्स सेकंड है फाइनाइट इंटरसेक्शन ऑफ ओपन सेट्स इज ओपन
इन थ्री प्रॉपर्टीज को लेकर के जब एब्स्ट्रैक्ट फॉर्म में आते हैं तो टोपोलॉजी डिफाइन की जाती है इन तीन प्रॉपर्टीज को लेकर. तो टोपोलॉजी का मतलब हो जाता है अ नॉन एम्प्टी सेट एक्स टुगेदर विद कलेक्शन ऑफ सबसेट्स. ठीक है, टोपोलॉजी अ नॉन एम्प्टी सेट एक्स टुगेदर विद कलेक्शन ऑफ सबसेट्स ऑफ एक्स. उस कलेक्शन को टी से डिनोट किया गया है इज कॉल्ड अ टोपोलॉजी. इफ फर्स्ट है फाई एक्स बिलोंग टू टी, सेकेंड है एफ वन यूनियन एफ टू बिलोंग जी वन यूनियन जी टू बिलोंग टू टी फॉर ऑल जी वन जी टू बिलोंगिंग टू टी, और थर्ड इज यूनियन जी आई बिलोंग टू टी वेयर आई बिलोंग टू इंडेक्स सेट फॉर ऑल जी आई बिलोंग. टोपोलॉजी का मतलब इट इज क्लोज्ड अंडर आर्बिट्ररी यूनियन फाइनाइट इंटरसेक्शन एंड इट कंटेन्स एक्स एंड वाई. हो गया फाइनाइट इंटरसेक्शन और ये हो गया आर्बिट्ररी. करते हैं कि
the set we consider as sufficient number of open sets or not. From the point of view of continuity के लिए हमें open sets चाहिए, तो separation axiom हमें बताते हैं कि whether the set considered here have sufficient number of open sets or not. तो in between, इसके अलावा co-finite topology जिसमें co-finite है, उसका complement is finite. When complement is finite, then co-finite topology. And similarly, when complement is countable, then co-countable topology. इस तरह की टोपोलॉजी मिलती है जिसमें डजंट कंटेन अ पर्टिकुलर पॉइंट ए, तो उसको भी हम टी ए से डिनोट करते हैं, दैट इज ऑलवेज अ टोपोलॉजी. कोई सेट ले लिया और उसके बहुत सारे सेट्स दिए गए व्हिच डजंट कंटेन अ पर्टिकुलर पॉइंट ए, देन इट इज आल्सो अ टोपोलॉजी. टोपोलॉजी को भी फिर क्लोज्ड के फॉर्म में डिफाइन किया जाता है, टोपोलॉजी को नेबरहुड के फॉर्म में डिफाइन कर सकते हैं. ठीक है, अब जहां पर जिसकी जरूरत पड़ेगी वो कराते जाएंगे. नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है मेट्रिक टोपोलॉजी. नेक्स्ट इज मेट्रिक टोपोलॉजी. मेट्रिक टोपोलॉजी, सपोज एक्स डी बी अ मेट्रिक स्पेस, सपोज एक्स डी बी अ मेट्रिक स्पेस and TV consists of phi g x. TD consists of phi g and x, where to each g is such that to each x belonging to g there exists an open sphere there exists an open sphere contained in G. Then TD is a D metric topology. Then this TD is the D metric topology for X. And this TD is said to be induced by the metric D. This TD is said to be induced by the metric D. Induced topology. And by D open set, we mean set open with respect to the induced topology. By D open set, we mean the set open with respect to the induced topology. So, therefore, we can say a metric space is a topological space with metric topology. A metric space is a topological space with metric. Clear? But the topological space is not necessarily a metric space. ठीक है, टोपोलॉजिकल स्पेसेस, बट अ टोपोलॉजिकल स्पेस इज नॉट space.
visible space. A topological space X T is said to be metaphysical space. XT is said to be metrizable space if there exists a metric T. If there exists a metric D for X. If metric exists, then it is called metrizable space. Or the metric is tarike ki hogi such that this metric is such that it coincides with T. That is called metrizable space. That is the metric topology. That is the metric topology. अभी ये पढ़ेंगे तो क्लियर हो जाएगा और किस तरीके से दोनों चीजें
नाम एक ही जैसे आ गए हैं दोनों में. जैसे जब मैट्रिक पढ़ेंगे तो मैट्रिक में भी डिस्क्रीट मैट्रिक है. डिस्क्रीट मैट्रिक क्या है? द डिस्टेंस इज आइदर जीरो और वन. और यहाँ पर डिस्क्रीट टोपोलॉजी क्या है? जितने सबसेट्स हैं ऑल पॉसिबल सबसेट्स आर देयर इन टोपोलॉजी. ठीक है. और उसी तरह से यूजवन के लिए हमारे हम डिस्क्रीट के लिए करेंगे. डिस्क्रीट टोपोलॉजी के लिए ओपन सेट्स देखिए. डिस्क्रीट मैट्रिक, डिस्क्रीट मैट्रिक इंड्यूसेस डिस्क्रीट टोपोलॉजी. डिस्क्रीट मैट्रिक इंड्यूसेस डिस्क्रीट टोपोलॉजी इंपॉर्टेंस. ठीक है. जैसे डिस्क्रीट मैट्रिक हमें बताया था डी एक्स वाई इज इक्वल टू आइदर जीरो और वन व्हेन एक्स इज इक्वल टू वाई एंड व्हेन एक्स इज नॉट इक्वल टू वाई, इस तरीके से है. तो ओपन स्टेन यहां पर क्या होगा डिस्क्रीट के केस में? तो डिस्क्रीट के केस में एस आर एक्स हम ले लें सिंगलटन एट एवरी पॉइंट. तो इसीलिए जो डिस्क्रीट टोपोलॉजी है उसमें सारे सिंगलटन पहले आते हैं और फिर हर एक का यूनियन आ जाता है. ठीक है. तो डिस्क्रीट मैट्रिक्स इंड्यूस होती है डिस्क्रीट टोपोलॉजी, समझ रहे. उसी तरीके से यूजवन में अगर हम चलेंगे यूजवन टोपोलॉजी की बात करेंगे यूजवन मैट्रिक, तो यूजवन मैट्रिक में यूजुअल मैट्रिक में हम क्या करते हैं डिस्टेंस बिटवीन एक्स वाई. यूजुअल मैट्रिक माने हमने आर की पे ले लिया, आर की पे ले लिया तो दिस इज इक्वल टू एब्सोल्यूट वैल्यू एक्स माइनस वन. ठीक है. और जब हम इसका ओपन स्क्वायर ले लेंगे तो एस आर एक्स ये हमें मिलेगा. अभी हमने निकाला था एक्स माइनस आर से ये होगा. और जो यूजुअल टोपोलॉजी होती है आरयू, आरयू पढ़ा होगा यूजुअल टोपोलॉजी. तो यूजुअल टोपोलॉजी का जो बेस होता है दैट इज ओपन इंटरवल. ठीक है. तो वो यूजुअल जो मैट्रिक होती है दैट इंड्यूसेस द यूजुअल टोपोलॉजी. इसी सेम थ्योरी से बाकी सारी भी समझ में आती है, बहुत सारी वहीं से इंड्यूस होके आती है. एवरी मैट्रिक इंड्यूसेस द टोपोलॉजी. ठीक है. तो मैट्रिक्स बिल्कुल स्पेस क्लियर है. एवरी मैट्रिक इज अ टोपोलॉजिकल स्पेस बट एवरी टोपोलॉजिकल स्पेस इज नॉट नेसेसरी अ मैट्रिक स्पेस. एंड दोस टोपोलॉजिकल स्पेस व्हिच इंड्यूसेस अ मैट्रिक देन इट इज कॉल्ड मैट्रिक्स बिल्कुल स्पेस. ठीक है. तो इसके अलावा कॉन्सेप्ट आता है टोपोलॉजी में कंटिन्यूटी का कॉन्सेप्ट आता है. टू टोपोलॉजिकल स्पेस. नेक्स्ट इज कंटिन्यूटी. क्लोज सेट मीन्स कॉम्प्लीमेंट्स आर ओपन वो क्लोज सेट हो जाएंगे. सपोज वी हैव सेट ए बी तो इसको ओपन क्यों कहा गया है उसका रीजन हम समझ में आ गया कि हम इसके किसी भी पॉइंट पे ओपन स्फीयर लेते हैं दैट इज कॉन्टिन्यू दैट सेट. पढ़ा था ना उसी तरीके से क्लोज्ड में नहीं है. ठीक है. तो नेक्स्ट आता है कंटिन्यूटी क्या है. कंटिन्यूटी में सपोज वी हैव टू टोपोलॉजिकल स्पेसेस एक्स टी एंड वाई बी टू टोपोलॉजिकल स्पेसेस और लेट एफ बी एंड लेट एफ बी ए मैपिंग फ्रॉम एक्स टू वाई. Then F is said to be continuous. Then F is said to be TV continuous. If and only if F inverse G is T open. Whenever
कनेक्ट
कनेक्टेड है तो डिसकनेक्टेड क्या होगा, डिसकनेक्टेड का कॉन्सेप्ट। तो अगर हम x कैन बी रिटेन एज अ यूनियन ऑफ टू डिसजॉइंट सेट, अगर हम उसको डिसकनेक्टेड कहते हैं तो देन एवरी स्पेस इज डिसकनेक्टेड, हम सब कुछ लिख सकते हैं डिसकनेक्टेड के फॉर्म में, ठीक है। तो इससे समथिंग मोर, कुछ और इसमें एब्सोल्यूटली, कुछ और इसमें एब्स्ट्रैक्ट फॉर्म में कुछ और चाहिए जो कि कनेक्टेडनेस या डिसकनेक्टेडनेस को डिफाइन करे। अगर हम कहें कि कोई स्पेस है उसको हम दो डिसजॉइंट सबसेट्स के यूनियन के फॉर्म में लिख सकते हैं और वो डिसकनेक्टेड स्पेस है, तो वो इसका मतलब हम हर चीज को लिख सकते हैं इस तरह के सेट्स के फॉर्म में ना। कोई भी हमारे पास दिया हुआ है उसमें हमने इसको ले लिया, अब ये ए हो गया, बाकी घर का बी हो गया, हर एक चीज को लिखा जा सकता था। तो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट वहां पर लाया गया था सेपरेटेड, सेपरेटेड सेट्स। तो सेपरेटेड सेट्स में क्या था, A intersection B closer is empty and A closer intersection B is empty. फिर दोनों को A intersection B closer, union A closer intersection B is equal to empty. इस तरीके के फॉर्म में लिखा जाता है, ठीक है। तो they are not only disjoint but they are far away from each other. Disconnected means वो सिर्फ disjoint ही नहीं है, वो एक दूसरे से दूर है। ये बताता है कि A का इंटरसेक्शन डिराइव्ड सेट ऑफ B से भी फाई है, B के साथ तो फाई है ही, उसके लिमिट पॉइंट्स भी उससे दूर है। तो वो सेट जो कि एक दूसरे से दे आर फार अवे फ्रॉम ईच अदर देन दे आर डिस्कनेक्टेड, ठीक है। उस तरह से डिस्कनेक्टेड का कॉन्सेप्ट लिया गया तो वो नेट के थ्रू उसको स्टडी किया जाएगा। तो और उसी तरह से कॉम्पैक्टनेस है व्हेन एवरी ओपन कवर हैज अ फाइनाइट सरफेस, तो उसके अकॉर्डिंगली हम नेट के अकॉर्डिंग चलेंगे। तो नेक्स्ट हम आते हैं सीक्वेंस पर, सीक्वेंस इन टोपोलॉजिकल और एक और चीज है जो कि कोर्स में ना नेट का जो इंट्रोडक्शन हुआ है वो भी उसी के उससे हुआ है, हाउस ब्रॉडनेस। एक आता है टी नॉट स्पेस, सेपरेशन एक्सियम में फर्स्ट इज टी नॉट स्पेस। तो टी नॉट स्पेस में अगर हम कोई दो पॉइंट्स ले लेते हैं, y belonging to x and x is not equal to y, then x belong to z, y doesn't belong to z, या x doesn't belong to x but y, तो ये हो जाता है सेपरेशन। फिर सेकेंड आता है टी वन स्पेस, टी वन स्पेस में एंड आ जाता है दोनों के बीच में, ठीक है, टी वन स्पेस में। टी वन स्पेस में important.
exterior topological space. Let x, y belonging to x, x is not equal to y, then there exists. Normal space. Open space. XP.
ज्वाइंट positive
इंटीजर n such that for all n greater than equal to n there exists such that the values हैं वो A में आएंगे, ठीक है?
तो ये दो तरीके का कॉन्सेप्ट आता है, इवेंचुअली और फ्रीक्वेंटली. नेक्स्ट है अ सीक्वेंस, अ सीक्वेंस एसेंट इन अ टोपोलॉजिकल स्पेस एक्स, अ सीक्वेंस एसेंट इन अ टोपोलॉजिकल स्पेस एक्स is set to converge to a point S naught. A sequence Sn in a topological space X is set to converge to a point तरीके से, जैसे सीक्वेंस का
उसका सब सीक्वेंस वहां पर डिफाइन किया जाता है ऑर्डिनरी जब सीक्वेंस पढ़ते हैं रियल नंबर सिस्टम में, उसी तरह से यहाँ पर टोपोलॉजिकल स्पेस उसको भी लिख दीजिए, अ सीक्वेंस टी इन अ टोपोलॉजिकल स्पेस एक्स, अ सीक्वेंस टी इन अ टोपोलॉजिकल स्पेस एक्स is said to be subsequence of sequence S that is equal to Sn if if and only if, as in x if and only if, there exists a mapping, phi which is from n to n. There exists a mapping phi which is from n onto n. Such that first one is SO phi is T, और second है I is greater than J. जो वहां पर sequence वाली condition थी ना सब sequence की वही same है. I is greater than J implies phi I is less than J implies phi I is less than phi z. Phi I is less than phi z for all ij belonging to z. For all ij belonging to natural. जैसे n less than m plus किया, यहाँ जो हमारी वो चल रही थी notation, उसमें n less than m के लिए phi n is less than phi m. सीक्वेंस का कोई एग्जांपल सब सीक्वेंस का S2N -1 या 1/2N-1 सब सीक्वेंस और 1/N. तो इसके बाद अब आता है कन्वर्जेंस या फिर नेट का कांसेप्ट ना, जस्ट नेक्स्ट इसके आएगा. सीक्वेंस को जनरलाइज करते हैं नेट. Concerned with sequence, we observed that one-way implications were true.
in any topological space, but the converse is not true. So to show converse part, the assumption of first countability is required. For example, in a Hausdorff space, the limits of convergent sequence are unique. In a Hausdorff space, theorem padhi hogi, in a Hausdorff space, a sequence converges to a unique limit. In a Hausdorff space, a sequence converges to a unique limit. But not conversely. यहाँ पर जब हम इसको study करते हैं तो वो converse part उसका नहीं मिलता जो ordinary में मिल जाता था. ठीक है, तो this property doesn't characterize the Hausdorff space. तो जब हम net के through उसको study करते हैं तो हमें both way implications, मतलब वो syllabus में भी रखा गया है कि net and Hausdorffness, net and compactness. तो वो net के through हमें दोनों तरफ का implications यहाँ पे मिलता है. तो जब हम इसको जो कहा गया ना कि जो सीक्वेंस में जो कमी थी, इन एडुकेसी जिसको कह लें कि ये कमी थी, ये और होता तो ये हो जाता ना, ये वाला पार्ट जो हम नहीं प्रूफ कर पा रहे हैं, अगर इसमें हम ये प्रॉपर्टी और ले लेते तो वो पार्ट भी प्रूफ हो जाता. तो उसके लिए नेट को लाया गया. ठीक है, अब नेट को किस तरीके से जनरलाइज किया गया, पहली चीज तो ये होती है ना, रिसर्च करते हैं तो हम सोचते हैं ना कोई चीज की हम इसको किस तरीके से आगे बढ़ाएंगे. जैसे डिस्टेंस का कॉन्सेप्ट था तो सब जानते थे यार डिस्टेंस का कॉन्सेप्ट है, इसको डिस्टेंस कहेंगे. लेकिन डिस्टेंस को एक आर्बिट्ररी सेट के लिए हम डिफाइन कर सकते थे, वही रिसर्च हुई ना उनकी कि डिस्टेंस को हमने एक आर्बिट्ररी सेट में ले गए. उसी तरीके से जब हम कनेक्टेडनेस पढ़े तो उसमें क्या था कि स्पेस, हम हर स्पेस को लिख सकते हैं एज ए यूनियन ऑफ डिस्जॉइंट पॉइंट्स, लेकिन वो डिसकनेक्टेड हम नहीं कह सकते उसको. डिसकनेक्टेड के लिए वी नीड सम मोर प्रॉपर्टीज. तो उसी तरह से जब हमने इसको स्टडी किया डायरेक्टेड सेट में, जब हम इसको लाने के लिए हमने स्टडी किया तो हमारे पास किसकी प्रॉपर्टीज थी, नेचुरल नंबर्स की प्रॉपर्टीज हमारे सामने थी उनकी, क्योंकि नेचुरल नंबर से ही सीक्वेंस डिफाइन किए गए थे. तो नेचुरल नंबर के साथ में जैसे रिफ्लेक्सिव हुआ, ट्रांजिटिव हुआ, सिमेट्री हुई, एंटी सिमेट्री हुई, और भी है ट्राइकोटोमी हुई, इस तरीके के जितने रिलेशन थे उनको स्टडी किया गया कि वहां से हम किसको ले सकते हैं डायरेक्टेड सेट में. ठीक है, तो तीन प्रॉपर्टीज वहां पर ली गई हैं, रिफ्लेक्सिव, ट्रांजिटिव और लॉ ट्राइकोटोमी. जैसे m है ग्रेटर देन इक्वल टू p, m है ग्रेटर देन इक्वल टू p, तो हमें एक और मिलेगा r. थर्ड, इसको नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करेंगे. ठीक है, छोड़ना. Thank you.